अनपैक कर रही हूँ और एक्सप्लोर। वेलकम बैक टू माई चैनल। सो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं फेशियल एट होम, वो भी 80 रुपीज में। सो आप सोचोगे 80 रुपीज में घर बैठे फेशियल कैसे हो सकता है। सो गाइस, हियर वी हैविंग नेचर एसेंस वाइटनिंग पर्ल फेशियल किट, जो आपको मिलता है 260 रुपीज में, और आप इसे 3 टाइम्स यूज कर सकते हो। तो पर फेशियल आपको पड़ा 80 रुपीज, तो 3 टाइम्स हुआ ना 80 रुपीज में फेशियल। तो आपको ये किट मिलेगा 260 में, एंड आप पर फेशियल 80 रुपीज में कर सकते हो घर बैठे। और आपको 4 स्टेप्स मिल जाते हैं फेशियल करने के लिए, एंड आपको एक ट्यूब एक्स्ट्रा मिलता है जो है डिटैन मास्क। उसे प्री फेशियल मास्क भी आप बोल सकते हो, उसमें मेंशन था। एंड ये आपके फेस में जितना भी टैनिंग हो गया, लाइक आप कितने भी सन में जाते हैं एंड आपके स्किन बहुत ही डार्क स्किन हो जाती है, ब्राउनिश टोन हो जाता है, एंड जिसकी डस्की स्किन है जस्ट लाइक अस, सो वो उनके स्किन और भी ज्यादा डार्क हो जाती है। सो दैट्स द मेन मैजिक फॉर दैट प्रोडक्ट गाइज। इट इज अ बून फॉर अस कि ऐसा प्रोडक्ट्स है जो हम लोग की टैनिंग रिमूव करने में हेल्प होता है। लाइक काफी टाइम लगता है वो टैनिंग को रिमूव करने के लिए, एंड ऐसे प्रोडक्ट्स भी है यहाँ पे कि जो बहुत ही हेल्प करते हैं टैनिंग को। लाइक अब एक दिन में आपको नहीं हो जाएगा, आपको ऐसे वीक में 2 वीक्स ट्वाइस वीक आपको इसे लगाना है। नेचर एसेंस के सारे प्रोडक्ट्स काफी ज्यादा अच्छे होते हैं। एंड सो गाइस, दिस इज माय सेकंड पैकेट। 1 पैकेट मैंने ऑलरेडी यूज कर लिया है, देन आपको मैंने ये रिव्यू, मैं ऑफकोर्स ये टोटली सील पैक्ड है, तो मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ एंड देन फिर इसे यूज करेंगे। मैंने अनपैक। Okay guys, just see, so cute packaging. So guys, one tube is consist of 15 ml of product, and आपको 5 मिल जाते हैं, 4 steps, and this is one free tube for pre-facial. So Indians को free चीजें काफी ज्यादा पसंद आती है, तो just grab it guys. इससे पहले मैं आपको इंस्ट्रक्शन दे देती हूँ। आप एक बाउल रख लीजिए अपने साथ, एक टॉवल रख लीजिए, एंड 1 हेयर बैंड जो आपके हेयर को बहुत ही अच्छे से बैक करके रखे, क्योंकि आपको बिल्कुल प्रॉब्लम ना हो फेशियल करने में। सो गेट इनटू द वीडियो गाइस। सो विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, फर्स्ट स्टेप है डिटैन। सो गाइस, ये है प्री फेशियल डिटैन थेरेपी वाइप ऑफ क्रीम। सो गाइस, आपके जितने भी टैनिंग हो गई है आपके फेस में, तो वो रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, आपके स्किन को ब्राइटन अप करता है, एंड नेचुरली जो आपकी नेचुरल स्किन टोन है उसे लाने में हेल्प करता है। ऑफ कोर्स गाइस, हम लोग वर्किंग वुमेन जो भी है, जो वर्किंग वुमेन है, कॉलेज गोइंग, ऑफिस गोइंग पर्सन है, वो लोग बाहर जाते हैं, उनके फेस में टैनिंग आ जाती है, तो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो गाइस, देयर इज़ अ बून फॉर अस कि ये क्रीम हमारे टैन को रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। एंड बहुत अच्छे से अप्लाई कर ले फेस और नेक को, बिल्कुल भी नेक को ना छोड़े। एंड देन इसे आपको 15 मिनट्स तक रखना है, और उसके बाद वार्म टॉवल को अपने फेस पे ऐसे करके रखना है लास्ट 1 मिनट के लिए। एंड देन उसे 1 मिनट के बाद उसी टॉवल से आपको पूरा वाइप ऑफ कर लेना है। एंड नेक्स्ट बहुत ही अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लेना है। सो गाइज, फर्स्ट स्टेप इज क्लेंजर, एंड गाइज द क्लेंजर वॉज ग्लोइंग like a pearl, real pearl type glow was there in. So guys, it is a gentle cleansing gel that leaves your skin fresh and supple. You have to do it for 2 minutes. So guys, second step है scrub, a deep action scrub that lightens and smoothens from inner. बहुत ही अच्छा से आपके डेड सेल को रिमूव करने में आपका हेल्प करता है, और आपके इनर और आपके नेचुरल स्किन टोन को लाने में हेल्प करता है। और गाइस, इसे आपको बहुत ही लाइट हैंड से करना है, वो भी 8 मिनट्स के लिए, और बहुत अच्छा से पूरे फेस में मसाज। सो गाइस, थर्ड स्टेप इज क्रीम, अ पर्ल
enriched cream that leaves your skin visible fairness and more radiant. You have to do it for 10 minutes and आपको बहुत ही अच्छे से मसाज करना है आपके फेस में, स्टेप बाय स्टेप मैंने जैसे आपको बता रहा है वैसे ही आपको स्टेप में करना है. अगर आप जानते हो तो इट्स वेल एंड गुड, आप खुद से कर लीजिए, नहीं तो आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं. सो गाइज, एज यू ऑल नो दैट कि फेशियल में सबसे मेन चीज़ होता है मसाज करना. तो आप जितना अच्छे से मसाज करोगे उतना अच्छे से आपका फेशियल का रिजल्ट आएगा. तो मेक श्योर करें कि मसाज पे ज़्यादा फोकस करें. सो गाइज, फोर्थ स्टेप है ग्लोइंग पैक. अ पैक दैट टोन्स योर स्किन फ्रॉम परफेक्ट पर्लिक फेशियल ग्लो. इट्स ऑल्सो हेल्प्स यू मेक योर मॉइस्चर लॉक. तो आप अभी विंटर का टाइम है और आपकी स्किन बहुत ही टाइटन अप हो जाती है, ड्राई हो जाती है, तो ये आपके फेस की मॉइस्चर को लॉक करने में हेल्प करेगा. सो आपके फेस में ग्लो लाने में हेल्प करेगा, मॉइस्चर लॉक करेगा एंड व्हाट नॉट गाइस. सो समर में भी काफ़ी ज़्यादा आप रश करते तो ड्राई हो जाता है स्किन, सो ये सब हेल्प करता है. एंड दिस इज़ माई बिफोर एंड आफ्टर लुक गाइस. यू कैन सी गाइस मेरी स्किन किस ज़्यादा सॉफ्ट हो गया आफ्टर में एंड ग्लो, इट्स ग्लोइंग गाइस, इनर ग्लो, एक शाइन आ गया स्लाइटली, आप देख सकते हो. एंड बहुत ही सप्पल, बहुत ही स्मूथ हो गया. मुझे बार बार अपने स्किन को टच करने का मन कर रहा था और ट्रस्ट में गाइस 2-6 days वर्थ. गाइस, आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और इसके बगल में नोटिफिकेशन बेल उसे प्रेस कर दे, क्योंकि ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मैं हमेशा लाती रहती हूँ आपके लिए कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिले, आप कुछ सीख के जाओ मुझसे, आपकी फेस पे एक स्माइल आए. सो स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी, लव यू. And don't forget to subscribe my channel. Bye.